गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर रही हूँ होम और किचन के बहुत ही अमेजिंग और यूनिक प्रोडक्ट्स। ये सारे प्रोडक्ट्स गाइस अमेज़ॉन से हैं। इनमें से कोई प्रोडक्ट आपको अच्छा लगे तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप डायरेक्टली जाकर अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं। इससे पहले गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहेगा। तो गाइस, पहला प्रोडक्ट है ये स्ट्रॉ स्पून फ़िल्टर। आप इसको एज अ स्ट्रॉ भी यूज़ कर सकते हैं और स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें फ़िल्टर भी है। अगर आप कोई भी जूस पी रहे हैं और उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप पीना पसंद नहीं करते, जैसे कि सीड्स हो गए कुछ भी, तो आप इस स्ट्रॉ स्पून को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये फ़िल्टर करके आप ओनली जूस पी पाएंगे। खासकर बच्चों के लिए प्रोडक्ट काफ़ी यूज़फुल होगा। आप इसको एज अ पैक ऑफ 2 या फिर पैक ऑफ 4 अमेज़ॉन से ऑर्डर कर पाएंगे। नेक्स्ट भी आपको मैं बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में दिखा रही हूँ ये रोटेटिंग ट्रे। गाइस, मैं बता दूँ कि एक अमेज़ॉन का बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट है और अमेज़ॉन चॉइस प्रोडक्ट है। आप इसको अंडर 89 रुपीज़ परचेस कर पाएंगे अमेज़ॉन से। आप इसको किचन काउंटर टॉप पे, जैसे कि स्पाइसेस की बॉटल्स हो गई, उसको ऑर्गेनाइज़ करके रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं, या बल्कि आप इसको बाथरूम में भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर बेडरूम में कॉस्मेटिक्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये प्लास्टिक का है। 360 डिग्री आप इसको इजीली रोटेट कर पाएंगे। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये सेल्फ एडहेसिव डबल साइडेड हुक। गाइस, ये अमेज़ॉन चॉइस प्रोडक्ट है। रिव्यूज़ इस प्रोडक्ट के काफ़ी अच्छे हैं। अराउंड 16,000 से भी ज़्यादा लोगों ने इस पर रिव्यूज़ दिया है। रिव्यूज़ है 4.1 स्टार। आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। सेल्फ एडहेसिव है, आपको ड्रिल या होल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको वुड, विंडो, मिरर, वॉल, कहीं पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस पर आप कुछ भी चीज़ें हैंग भी कर सकते हैं। ये हुक्स हैवी ड्यूटी का है, क्योंकि इन हुक्स की कैपेसिटी है 10 kgs। जहाँ भी आप इस हुक्स को लगाए वो जगह क्लीन और ड्राई रहे। ये पैक ऑफ 8 अमेज़ॉन में आपको मिल जाएंगे। फिलहाल इस प्रोडक्ट पे लिमिटेड टाइम डील चल रहा है, तो आप ज़रूर लिंक से चेक कर लीजिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट है वॉल माउंट बास्केट। इस बास्केट को आप मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप बेडरूम में यूज़ कर सकते हैं, इसको बाथरूम के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये 2 पीसेस का कॉम्बो पैक में आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। ये सेल्फ एडेसिव हुक्स इसके साथ में लगा होता है गाइस, तो आप इसको इजीली कहीं भी टांग सकते हैं। ये फोल्डेबल बास्केट है। ये प्लास्टिक का बना हुआ है। कलर ऑप्शंस इसमें आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट है फोल्डेबल बकेट। आप इस बकेट को मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये फोल्डेबल बकेट रहने की वजह से आप यूज़ ना रहने पर आप इसको फोल्ड करके भी रख सकते हैं। साथ ही में आप अगर कहीं पर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आप अपने साथ इसको कैरी भी कर सकते हैं। ये बकेट 5 लीटर्स तक की कैपेसिटी का वेट ले लेता है, और इसका मटेरियल है प्लास्टिक का, जो कि BPA फ्री है गाइस। कलर ऑप्शंस आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये उर्ली बाउल। ये एल्यूमिनियम का उर्ली बाउल है, लेकिन इसकी फिनिशिंग सिल्वर की है। इसमें आपको सिल्वर या फिर गोल्डन दोनों कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये आपके होम डेकोर के लिए काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। आप इसमें चाहो तो फ्लावर पेटल्स डाल सकते हैं, या फिर कैंडल्स को जलाकर भी रख सकते हैं। काफ़ी प्रिटी दिखता है। अभी पैक ऑफ 3 में मैं आपको दिखा रही हूँ ये ग्लास का कैसरोल। ये कैसरोल ग्लास का बना हुआ है गाइस। सिंगल भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं अमेज़ॉन से। आप इसको कुछ गर्म करने के लिए ओवन या माइक्रोवेव में भी दे सकते हैं, क्योंकि ये माइक्रोवेव सेफ भी है। इसमें 3 साइजेस मिल जाएंगे आपको, जैसे कि स्मॉल, मीडियम और लार्ज। रिव्यूज़ की मैं बात करूं तो रिव्यूज़ इसके 4 स्टार हैं। अगर आप भी अपने पौधों को रोज़ रोज़ पानी देते हैं तो मैं आपको दिखा रही हूँ ये ड्रिप इरिगेशन किट। ये चीज़ आपका काफ़ी टाइम सेव करती है। आपको 1 लीटर का बॉटल लेना है और उसमें पानी भर के इस ड्रिप स्प्रिंकलर को उसके ऊपर लगाना है, और उस पर एडजस्टेबल बटन है, तो उसको आपको एडजस्ट करना है ताकि पानी करेक्टली पौधों में जा सके। ये पैक ऑफ 2, 12 और 20 अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपके भी घर में एक ऐसा रूम है जो कि बहुत बड़ा है और आप सोच रहे हैं कि उसको डिवाइड कर दें, तो मैं आपको दिखा रही हूँ ये रूम डिवाइडर पैनल। आप चाहो तो होम डेकोर के लिए भी ये रूम डिवाइडर को यूज़ कर सकते हैं। इसको लगाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक ड्रिलर की। इस पैनल का डायमेंशन रहेगा 11 बाई 5 बाई 9 इंचेस। इस किट में आपको 12 पीस ऑफ डिवाइडर पैनल्स मिल जाएंगे। ये जो वीडियो में आप इन पैनल्स का कलर देख रहे हैं, यही कलर आपको रिसीव होगा। ये नॉन टॉक्सिक है गाइस। नेक्स्ट प्रोडक्ट है कटलेरी कम फ़ोन होल्डर।
अगर आपको भी किचन में काम करते टाइम फ़ोन देखना पसंद है तो ये कटलरी कम फ़ोन होल्डर आपको ज़रूर परचेज़ करना पड़ेगा। नीचे के ट्रे में आप फ़ोन को रख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। इसमें 3 कंपार्टमेंट्स भी हैं जिसमें आप बहुत सारी कटलरी की चीज़ें रख सकते हैं। ये प्लास्टिक का बना हुआ है और सेल्फ एडहेसिव है। अगला प्रोडक्ट है ये डाइनिंग टेबल मैट्स। ये आपको गोल्डन और सिल्वर कलर दोनों में आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। आप इसको एज अ होम डेकोर के लिए यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में अगर आप इसको डाइनिंग टेबल पर भी यूज़ कर सकते हैं तो वो भी बहुत खूबसूरत दिखेगा। आप इसको बेड साइड टेबल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या फिर सेंटर टेबल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैट्स वॉशेबल भी है गाइस, गंदा हो जाने पर इनको आप वॉश भी कर सकते हैं। अगला प्रोडक्ट है ग्रूम होल्डर। इन्फॉर्मेशन देने से पहले इस प्रोडक्ट की खास बात बता देती हूँ गाइस कि ये एक अमेज़ॉन चॉइस प्रोडक्ट है। रिव्यूज़ इसके काफ़ी अच्छे हैं। अराउंड 16,000 से भी ज़्यादा लोगों ने इस पर रिव्यूज़ दिया है। रिव्यूज़ है 4.1 स्टार। ऑलमोस्ट सभी कस्टमर से इस प्रोडक्ट से सेटिस्फाई हैं। फिलहाल आज इस प्रोडक्ट पे लिमिटेड टाइम डील चल रहा है तो ज़रूर चेक कर लीजिए आप लिंक से। ये वॉल माउंट ग्रूम होल्डर है। इसको लगाने के लिए आपको ड्रिल या होल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये सेल्फ एडहेसिव है। ये स्टेनलेस स्टील का मटेरियल से बना हुआ है गाइस। इसकी कैपेसिटी है 10 kg की और आप इसको मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगला प्रोडक्ट है वॉल माउंटेड बाथरूम एंड किचन शेल्फ। ये आप बाथरूम एंड किचन के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये वाटरप्रूफ है गाइस और स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। इसका डायमेंशन रहेगा 30x11x12 सेंटीमीटर्स। ये रस्ट प्रूफ भी है। इसमें आपको 2 कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, ब्लैक एंड वाइट, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए। फिलहाल इस प्रोडक्ट पे आज लिमिटेड टाइम डील चल रहा है। अगला प्रोडक्ट है एग स्टोरेज रैक। तो ये बहुत सा यूनिक सा एग स्टोरेज रैक है। इसमें आप काफ़ी सारे एग्स रख सकते हैं गाइस। ये आपको विथ लिड मिल जाएगा। इसको आप अपने फ्रिज को ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसका मटेरियल हैवी ड्यूटी प्लास्टिक का है। ये आपको 399 रुपीज़ अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। अगला प्रोडक्ट है फ्रिज डोर डिवाइडर क्लिप्स। ये बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है आपके फ्रिज के लिए। अक्सर हमारे फ्रिज के डोर में जो चीज़ें हम रखते हैं वो बहुत ही मेसी हो जाते हैं गाइस, और उसी को ध्यान में रखते हुए आप यूज़ कर सकते हैं ये फ्रिज डोर डिवाइडर क्लिप्स। इसकी मदद से आप बहुत सारी चीज़ें या फिर बॉटल्स सही से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं और वो हिलेंगे नहीं और दिखने में भी ये क्लीन और अच्छा लगेगा। अमेज़ॉन पर इसके रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे हैं, अराउंड 4 स्टार। अगला प्रोडक्ट है ये वाटर फॉसेट। गाइज इसको बस आपको अपने टैप के हेड पर लगा देना है। ये 99% सभी टाइप्स के टैप्स के लिए फिट हो जाएगा। ये हाई क्वालिटी स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। काफ़ी फ्लेक्सिबल रहने की वजह से आप बहुत आसानी से कुछ भी इसमें वॉश कर सकते हैं या फिर फ्रूट्स को भी वॉश कर सकते हैं। मल्टीपर्पज़ इसमें आप यूज़ कर सकते हैं और ये 360 डिग्री रोटेट भी होता है। अगर आपके भी बच्चों को टैटूज़ का बहुत शौक़ है तो ये टैटू स्टिकर्स आप ले सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी सारे डिज़ाइंस, पैटर्न्स जैसे कि फ्लावर्स, बर्ड्स, एनिमल्स, रोज़ जैसे पैटर्न्स आपको मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए। ये वाटरप्रूफ भी है गाइस। इसको आप अबोव 5 ईयर्स ऑफ एज के बच्चों को आप दे सकते हैं। जैसे कि आप अबोव 5 ईयर्स के बच्चों को आप इसको इन टैटूज़ को यूज़ कर सकते हैं। आपको इसको अपने नेक, आर्म या फिर हैंड्स या फिर लेग्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।